إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان متفق عليه محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العالمین کا بے انتہا احسان و کرم ہے اور تمام قسم کی تعریفیں بھی اسی کے لیے ہیں جس نے ہم کو آپ کو ایک ایسے دین سے نوازا جس دین نے ہمیں اور آپ کو نیکیوں کے اتنے راستے اور اتنے شعبے عطا کیے ہیں کہ جن پر عمل کر کے انسان دنیا و آخرت دونوں کی کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین کے اس آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر انگنت و بے شمار درود و سلام ہوں جنہوں نے اللہ کی طرف سے لائے ہوئے ان تمام نیک راستوں کی نہ صرف قولی طور پر وضاحت کی بلکہ عملاً اسے کر کے دکھا دیا تاکہ ہم اور آپ یہ نہ کہہ سکیں کہ یہ ناممکن ہے ہمارے اور آپ کے لیے۔ اللہ رب العالمین نے ہماری اور آپ کی زندگی بنائی ہی اس لیے ہے تاکہ ہم اللہ رب العالمین کے بندے بن کر اس دنیا میں اتنی بھلائیاں کریں کہ یہ دنیا امن سے بھلائیوں سے بھر جائے اور اسی وجہ سے ہم کو اور آپ کو مومن کہا جاتا ہے۔ مومن کا ایک معنی ہم نے اور آپ نے جانا بس صاحب ایمان ایمان والا، ایک معنی یہ بھی ہوتا ہے کہ امن دینے والا، تو مومن کا معنی ہونا چاہیے امن دینے والا، ایک معنی یہ بھی۔ اس لحاظ سے ہمیں اور آپ کو پوری دنیا کو امن دینے والا ہونا چاہیے اور ایک شخص جب یہ اقرار کر لیتا ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں تو وہ اس اقرار کے ساتھ یہ اقرار بھی کر لیتا ہے گویا کہ اس دنیا میں اللہ رب العالمین نے جتنی مخلوقات پیدا کی ہیں سب میری طرح اللہ کے بندے اور سب کے ساتھ میرا برتاؤ بھلا اور بہتر ہونا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ ہود میں فرمایا هو الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام وکان عرشہ علی الماء، اور اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے زمین و آسمان کو 6 دنوں میں پیدا کیا جبکہ اس کا عرش پانی پر تھا۔ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ آزمائے کہ تم میں سے کون سا شخص بہترین عمل والا ہے۔ بہترین عمل کو جانچنے کے لیے ہماری اور آپ کی ہویا پیدائش ہوئی۔ اس سے ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ رب العالمین نے بہترین عمل کے ساتھ ساتھ بدترین عمل کرنے کی بھی قوت بخشی، تبھی نہ جانچنا ہوگا۔ جانچنے کی کیفیت اسی وقت ہوگی جب آدمی میں دونوں کیفیت، دونوں طرح کے اعمال پر وہ قدرت رکھتا ہو، اور اللہ رب العالمین نے اس کی ہمیں قدرت دی۔ کچھ کام تو ایسے ہیں جس میں اللہ رب العالمین نے ہم کو اور آپ کو مجبور کیا ہے کہ ہم اس کے سوا دوسرے طریقے سے کام نہیں کر سکتے۔ جیسے ہم کو اور آپ کو اللہ رب العالمین نے آنکھیں دی، اس سے ہم صرف دیکھ سکتے ہیں، دیکھنے کا کام ہم صرف آنکھوں سے ہی لے سکتے ہیں،
आंखों के सिवा किसी और उज्व से देखने का काम नहीं ले सकते। सुनने का काम हम सिर्फ कानों से ही ले सकते हैं, किसी और उज्व से सुनने का काम नहीं ले सकते। मजबूर है हम अल्लाह की इताअत करने पर, इस सिलसिले में हम मजबूर हैं कि कान से सुने, आंख से देखें, मुंह से बोले, नाक से सुने। लेकिन इन्हीं कामों को करने के सिलसिले में यह आजादी भी हासिल है कि आंख से जो चाहे देखें, अच्छी चीज देखें, बुरी चीज देखें, कान से जो चाहे सुने, जुबान से जो चाहे बोले। अगर आप चाहें तो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करें, और आप चाहे किसी से कलमे शिर्क का इकरार करें। अगर आप चाहें, आपको ये छूट है, इख्तियार हासिल है। यही आजमाइश, इसी का नाम आजमाइश, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, का यही मफहूम है कि यहां आजमाइश इसी में, जिस सिलसिले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको और आपको आजादी दी है, उस आजादी में हमारी और आपकी आजमाइश। जहां बंदिश है वहां तो कुछ कर नहीं सकते, वहां तो हम मजबूर हैं कि आंख ही से देखें, कान ही से सुने। लेकिन जो आजादी हासिल है कि हम जिस तरह से आंख को चाहे इस्तेमाल करें, ये इस्तेमाल हम अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन के कहने के मुताबिक कर लें तो हम मुमिन हो गए, हम मुस्लिम हो गए। हम उस अपने काम को अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें, अपने तरीके के मुताबिक इस्तेमाल ना करें। हम अपनी आंखों का इस्तेमाल रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक करें। अगर अल्लाह ने कहा है कि आप ही नीची करके रहा करो तो नीची करके रखें। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ चीजों के देखने का हुक्म दिया तो उन्हें देखें, जिन चीजों से मना किया उन्हें ना देखें। तो यकीनन हम अपनी आजादी वाले हिस्से में भी अल्लाह पर ईमान रखने वाले हो गए और हम अपनी आजमाइश में कामयाब हो गए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी जगह फरमाया, इन्नल्लाह इश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। हमने मोमिनों से उनके जानो माल खरीद लिए, वो हमारा ही नहीं, ये चीज हमारी है नहीं, वजूद हमारा नहीं है। ये तो एहसान है अल्लाह का कि वजूद हमारा ना होने के बावजूद भी हमारे इख्तियार में, उसका एहसान। तो इस एहसान को मानते हुए उसके शुक्र में अपने इन आजा और जवारेह को अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें और अपनी आजादी को अल्लाह रब्बुल आलमीन की गुलामी में देने, इसी का नाम ईमान। अब यही इस्लाम है, ऐसा ही करने वाला वह अपनी जिंदगी में हकीकत में मोमिन है। हम मुसलमानों का एक खास मामला है कि हम नेक आमाल के सिलसिले में अक्सर और बेशतर इल्ला माशा अल्लाह ये समझते हैं कि नमाज, रोजा, चंद आमाल को हम नेक आमाल समझते हैं। मस्जिद बनाया भाई, बड़ा नेक काम किया। नमाज पढ़ने जा रहा, बड़ा नेक काम कर रहा है। कुरान पढ़ रहा है, नेकी कर रहा है। लेकिन जो दुनियावी और सामाजिक काम है, जिसे मुस्लिम के अलावा गैर मुस्लिम भी देखता है, जो मस्जिदों में नहीं आता, जो हमारे दुरूस में नहीं बैठता, वो दूसरे कामों को नेकी समझता और उनको हमने नेकी समझाई। हमारे यहां मामला यही है। इस उनवान के मुंतखब करने का शायद मकसद भी यही है कि हम ये समझें कि मस्जिदों के कयाम, नमाज के कयाम, कुरान की तिलावत, हज और रोजे, जकात के अलावा भी नेकियां हैं। सिर्फ इतनी ही चीजें नेकियां नहीं, जो पांच पिलर हमको दिए गए हैं, पांच सुतून दिए गए हैं, सिर्फ इतनी ही नेकियां नहीं है, ये तो सुतून है। इनकी आराइशों जेबाइश के लिए और भी अमल है। वो सारे अमल जब हम करेंगे तो जाकर के हम मुकम्मल तौर पर मुसलमान। अब कहेंगे भैया कलिमा पढ़ लिया मुसलमान हो गए, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उसके कुछ तकाजे भी तो हैं। उन सारे तकाजों की तकमील का नाम ईमान है। और इसीलिए कहा गया कि ये सारी चीजें जो अल्लाह और उसके रसूल ने जिन चीजों को भी नेक कहा, वो सब नेक है और सबको नेकी तसव्वुर करके किया जाए। ये और बात है कि उनके दर्जात छोटे बड़े हैं। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हैं, अल ईमान बिज़्रुम व सबरूना औ बिज़्रुम व सित्तून शुबा। ईमान के 70 से जायद या 60 से जायद शोबे हैं, दर्जात हैं। अफजलुहा कलिमतु ला इलाहा, अफजलुहा ला इलाहा इल्लल्लाह, अफजलुहा कौलु ला इलाहा इल्लल्लाह। सबसे बुलंद दर्जा ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे बुलंद दर्जा, ये नेकियों के दर्जात। वअदना इमादतु लादा अनि तरीक, और उसका सबसे छोटा रास्ते से खराब चीज को हटा देना है। अब इसके दरमियान गया एक और 60वां छोड़ दीजिए तो 58 दर्जे और भी, वो क्या है? वही यही सब नेकियां हैं जिनको हम नहीं जानते।
ढेर सारी नेकियां, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह इतना ऊंचा है, इतना बड़ा दर्जा है नेकी का। एक रिवायत है इब्ने हिब्बान की, सही रिवायत, हजरत मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से पूछा, ए अल्लाह मुझे एक ऐसा जिक्र दे दे कि जिसके जरिए से मैं तुझे याद करता रहूं, एक जिक्र जिसके जरिए से मैं तुझे याद करूं, मखसूस जिक्र दे कोई। तो अल्लाह ने कहा ला इल्लाह कहा करो, ला इलाहा इल्लल्लाह इसका जिक्र किया करो। तो कहा अल्लाह ताला ये तो सारी दुनिया कर रही है, कोई नई चीज दे, कोई नया कलिमा हो, नई बात हो, ये तो पूरी दुनिया कर रही, जितने मोमिन है सब कर रहे हैं, मैं नई चीज मांग रहा हूं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, रिवायत के अल्फाज हैं कि अगर सातों आसमान और उसमें बसने वाले सारे लोग और मेरे अलावा सारी मखलूकात, सातों आसमान और उसमें बसने वाले मेरे अलावा सारी मखलूकात और सातों जमीन एक पड़ने में रख दी जाए और कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह दूसरे पड़ने में रख दिया जाए, लमालत बिहिन्ना, तो इन सारी चीजों को ये कलिमा जो है तोड़ देगा, सब में वजनी हो जाएगा, ये सारी चीजें हल्की हो जाएंगी। अल्लाह के नाम में ये कुदरत, ये ताकत है और ये उसका वजन है कि उसके मुकाबले में कोई चीज नहीं ठहर सकती। और कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह का दर्जा इसलिए इतना बुलंद है कि ये एक कलिमा हर किस्म की बुराई को मिटाने की अपने अंदर ताकत रखता है, ये कलिमा अपने अंदर तमाम बुराइयों को मिटाने की ताकत रखता है। और इस कलिमे में यह खूबी है कि इस कलिमे की बुनियाद पर ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन व आसमान की पैदाइश की है, इस कलिमे की बुनियाद पर हम इंसानों की पैदाइश हुई है, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, इस कलिमे की बुनियाद पर ही हुई है, इस कलिमे की बुनियाद पर ही एक इंसान के लिए जन्नत और जहन्नम का फैसला वकूफ, इस कलिमे की बुनियाद पर ही एक शख्स को कयामत के दिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत हासिल होने वाली, ये कलिमा इंतहाई अजीम, इससे बढ़कर कोई चीज हो ही नहीं सकती, इसलिए ये कलिमे का दर्जा सबसे बुलंद है। और इसका सीखना हर इंसान पर उसके तमाम तकाजों से पहले लाजिम और फर्ज भी, सबसे पहले अल्लाह को पहचाने, अल्लाह की कुव्वत को पहचाने, अल्लाह की कुदरत को पहचाने, अल्लाह की अजमत को पहचाने और उसके बाद फिर अपनी अजमत को पहचाने और अपनी अजमत को पहचान करके दुनिया के हर हिस्से से कट करके सिर्फ अल्लाह का बंदा, ये सबसे बड़ी नेकी। उसके बाद नेकियां ढेर सारी हैं, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुल्लु सुलामा मिन अन्नास अलैहि सदाकतुन कुल्ल यौम तत्लु फीहि अश-शम्स, आदमी के हर जोड़ पर रोजाना सदका वाजिब होता है, हर दिन जिस दिन के सूरज तुलू हो, इसका मतलब हर दिन आदमी के हर जोड़ पर एक सदका वाजिब होता है और उसे चाहिए कि वो सदका करे, हर जोड़ के बदले एक सदका वाजिब होता है। दो आदमियों के दरमियान इंसाफ कर देना ये भी सदका है, नेकी। देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे हैं नेकियां ढेर सारे, तादिलु बैनल इस्नैनि सदका, दो आदमियों के दरमियान इंसाफ करना ये भी सदका, व तुईनु रजुल फी दाबतिहि फतहमिलुहु अलैहि औ तरकउ लहु अलैहि मताअहु सदका, और आदमी का अपनी सवारी के सिलसिले में किसी की मदद कर देना, उसको सवार कर लेना या उसका सामान अपनी सवारी पर रखकर किसी जगह पहुंचा देना, यह भी सदका है। और तीसरी चीज बताई, वल कलिमतु तय्यिबतु सदका, हर पाकीजा कलिमा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, ये सारे कलिमात ये भी सदका, व बिकुल्ली खुत्वतिन तमशीहा इला सलाति सदका, और उसका हर कदम जो वो मस्जिद की तरफ चलकर आता है ये भी सदका, हर कदम उसका सदका। और इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमीतुल आदा अनित तरीक सदका, और उसका रास्ते से कोई तकलीफ दे चीज को हटा देना ये भी सदका। आगे इस रिवायत में एक चीज मौजूद है, और इन सारी चीजों के लिए सिर्फ चार की दो रकातें काफी है। मेरे मौजू से मुताल्लिक ये पूरी रिवायत है, कितनी चीजें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि ये सब चीजें भलाई हैं, दो आदमियों के दरमियान इंसाफ करना। अब ये अपने घर में भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है, हमारे दो बच्चे लड़ गए उनके दरमियान हम इंसाफ से काम लें, लड़े नहीं वैसे भी इंसाफ।
हिसाब से काम ले, हर एक के साथ बराबर और भलाई का बर्ताव करे, अपने अगलियाल के साथ भलाई का बर्ताव करे, अदर करे। अदर का कितना बड़ा रुतबा है कि अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स भी अदर करता है वो कयामत के दिन नूर के मिंबर पर होगा। इसके लिए बादशाह होना शर्त नहीं है, काजी होना शर्त नहीं। आप अपने घरों में भी अदर कीजिए, इंसाफ कीजिए अपने बाल बच्चों के साथ, अपने अहलोयाल के साथ, आपको ये रुतबा मिलेगा। बहुत कीमती चीजें हैं। तो दो लोगों के दरमियान अदर करना ये भी तो नेकी है, क्या हम इसे नेकी ना तसव्वुर करें? अरे भाई, दो बच्चे हमारे हैं, दोनों के साथ भला बर्ताव कर रहे हैं, दोनों को हम दीन की बातें सिखा रहे हैं, दोनों के साथ वही चीजें वही मामला पेश कर रहे हैं जो एक के साथ पेश कर रहे हैं। एक सहाबी का वाक्य इस सिलसिले में बड़ा प्यारा था। एक सहाबी है, नाम मुझे याद नहीं आ रहा, उन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने के बाद एक दरखास्त पेश की, अल्लाह रसूल आप गवाह बन जाइए, मैंने अपने बेटे को एक गुलाम दिया, मैं अपने इस बेटे को, बेटा भी साथ में लेके गए, आप गवाह बन जाइए, मैं अपने इस बेटे को एक गुलाम दे रहा हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और दूसरे बेटों को उनको दिया? तो कहा नहीं, इन्हीं को दिया। तो कहा क्या ये बताओ तुम कि तुम चाहते हो कि तुम्हारे सारे बेटे तुम्हारी खिदमत करें? कहा हां। तो कहा फिर सबके साथ इंसाफ करो, मैं इस जुल्म पर गवाह नहीं बनने वाला, मैं इस जुल्म पर गवाह बनने वाला नहीं हूं। ये है अदल जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। अदल करो, सारे बच्चों के साथ एक साथ यकसा बर्ताव करो। एक को आपने दूसरी चीज दी, दूसरे को नहीं दी, तो उससे क्यों आप उम्मीद रखते हैं कि मुस्तकबिल में ये भी हमारी उसी बच्चे की तरह खिदमत करे जिसके साथ हमने भला बर्ताव किया था? जिसके साथ भला बर्ताव नहीं किया वो खिदमत क्यों करेगा? इसी तरीके से दूसरी चीज बताई कि अपनी सवारी पर किसी को बैठा लेना या अपनी सवारी पर किसी का सामान पहुंचा देना, ये भी सदका है। सवारी का सदका निकल रहा है। कितने हम में से लोग, हम तो अपने पहचान वाले को मिली, जल्दी है भाई जरा देरी मुझे हो जाएगी, मैं जल्दी भागता हूं, हमारे पास फुर्सत नहीं है। वैसे मौजूदा दौर तो इतना खराब भी है कि अगर बैठा लिया तो शायद वो ये कोशिश में रहता है गाड़ी इसकी चली जाए, मैं ही ले लेता हूं, इसको बाहर कर दूं, इसलिए भी आदमी घबराता है। मामला खराब भी है दुनिया के, लेकिन क्या इस किस्म के मामला पहले नहीं थे? तब भी तो थे, लेकिन तब भी लोग नेकियां करते थे। इसलिए हमें चाहिए कि हम इन चीजों पर फिर से अमल पैरा हों, इस घबराहट की बुनियाद पर कि हमें ये धोखा देगा, पहले ही से हम एक मन बना लें कि धोखा मिलने वाला है। क्यों ऐसा मन बनाए? हम भलाई का सिलसिला जारी रखें, उसमें धोखे भी हो सकते हैं लेकिन भलाइयां भी तो हो सकती है, भलाई फैलाएंगे तब ना भलाई बढ़ेगी। इस तरीके से तीसरी चीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल कलिमतु तय्यिबतु सदका, और पाकीजा कलिमे भी सदका, ये भी एक नेक अमल है। पाकीजा कलिमात में आपको बताया जा चुका है कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे बेहतरीन कलिमा, उसके बाद ढेर सारे कलिमात। एक कलिमा जो हम एक दूसरे को बतौर तोहफा दे सकते हैं वो हमारा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, हम एक दूसरे को सलाम किया करें, ये भी तो एक पाकीजा कलिमा है, एक दूसरे को दुआएं देते हैं। और यहां भी हमको अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया है कि हम पहचान कर ही सिर्फ सलाम न करें कि भाई इसको मैं पहचानता, ये मुसलमान मेरे महल्ले का है, मैं इसे जानता हूं, ये तो मेरा पड़ोसी है, सिर्फ उसी को सलाम करें। हर वो शख्स जो आपको मुसलमान नजर आता है, जिसको आप ये समझ सकें कि ये मुस्लिम है, ये और बात है कि मौजूदा जमाने में हालत ये है कि पहचानना ही मुश्किल है कौन मुसलमान है कौन नहीं। यहां तक कि एक मरतबा तो मौलाना मुख्तार अहमद नदीर रहमतुल्लाह अलैह ने मजमून लिखा था कि एक जगह एक शख्स का एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट के बाद ये तलाश शुरू हुई भाई कि ये मुसलमान है कि गैर मुस्लिम है, तो मजबूरन उन्हें उस शख्स की सत्र खोलनी पड़ी ये देखने के लिए कि मुसलमानी जिसको हम कहते मुसलमानी हुई गई ताकि पहचाने मुसलमान है कि नहीं। चेहरा मोहरा ऐसा है नहीं कि पहचाना जा सके मुसलमान, कैसे सलाम करेगा कोई शख्स, कैसे सलाम करे? तो इसलिए जरूरी है कि वहां भी आप पहचान सकें, और हर मुसलमान को यह जरूरी है कि वो अपनी जाहिरी पहचान ऐसी बनाए। आखिर जाहिरी पहचान बनाना भी तो एक नेकी है, क्या नेकी नहीं है? ये भी तो नेकी है जाहिरी पहचान बनाए, सिर्फ इस खौफ से कि दुनिया के सामने हम इस हालत और इस हयात में जाएंगे तो दुनिया हमें गलत निगाहों से देखेगी, घूरेगी, सताएगी, इस खतरे की बुनियाद पर क्या हम अपने इस्लामी पहचान को छोड़ दें? ये भी तो नेकी। और हमारे एक दोस्त तो कहने लगे एक बार बड़ी प्यारी सी बात, उन्होंने कहना था उनका कि भाई जब ट्रेन के डिब्बे में सवार हुई तो ऐसा महसूस होता है अगर दाढ़ी वाले और टोपी वाले हम हो तो लगता है शायद पूरे डिब्बे में अकेला हूं, हालांकि उसमें 10-20 होते।
अगर सारे लोग एक हयात वाले हो जाए तो हमें ये एहसास होगा, सीना हमारा खुशहाला रहेगा, मजबूत रहेगा, मेरे भाई यहां तस्वीर मौजूद है। ये कितनी बड़ी चीज है कि हमारा जाहिरी जो इस्लाम है, जिससे इस्लाम का जाहिर महसूस होता है, जो इस्लाम के शायर और पहचान है, ये हमारे दरमियान हो ताकि दुनिया देखते ही पता लगे मुस्लिम जा रहे, हम उससे ही छुपने लग जाते। तो जब वो जाहिर हमारा होगा तो एक शख्स एक नेक कलिमा आप तक पहुंचा सकेगा सलाम वालेकुम का। जाहिर ही नहीं, पहचानना ही मुश्किल है, कोई खुद से सलाम कर ले तो पहचानता है ये मेरा भाई मुसलमान। क्यों ऐसा ना हो? क्या वो नेकी नहीं है? वो भी तो नेकी, नमाज रोजे के अलावा वो भी तो नेकी। कहते हैं भाई कोई जरूरी है क्या? अब तो दुनिया कह रही है नमाज रोजे से भी आगे, खाली अल्लाह को याद करना ही तो नेकी है। पूरा दीन यही है कि अल्लाह को बन जाए, हम अपने घर में है बहुत अच्छे अच्छे काम करें, नमाज रोजा कोई जरूरी थोड़ा है। अब तो यहां तक पहुंच रही है दुनिया, अल्लाह महफूज रखे हमको और आपको और तमाम मुसलमानों की इस किस्म की बुरी सोच से। और उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो बिकुल खुतवतिन तमशीहा इला सलाति सदका, और हर कदम जो बंदा नमाज की तरफ जिनसे चल कर जाता है ये भी सदका है, ये भी एक नेकी है, ये भी एक भलाई। अब सोचता है कैसे जाओ भाई, दूर है मस्जिद, एक तस्वूर ही बनता जा रहा है, नहीं हर जगह हर महल्ले बल्कि हर बिल्डिंग में और हर बिल्डिंग की तह में बल्कि हर फ्लोर पर एक मस्जिद बनी रहे। अगर है तो बहुत अच्छी बात है, कोई मना नहीं करता। जितनी ज्यादा मस्जिदें होंगी नमाज अदा करना उतना आसान हो जाएगा, उतना आसान हो जाएगा। लेकिन अगर नहीं है तो उन मस्जिद की तरफ चल कर जाना जिनके बारे में हमारा इल्म है कि यहाँ बेहतर ढंग से नमाज पढ़ाई जाती है, रसूल के तरीके पे नमाज पढ़ाई जाती है, हर कदम पर आपको नेकियां मिल रही, हर कदम पर। यहां तक कि एक सहाबी का वाकया मिलता है कि उनका घर मस्जिद नबवी से काफी दूर थी, तो दीगर सहाबे के नाम ने एक दिन जब वो मुस्तकिल आते जाते रहे, देखते भाई बहुत परेशान बेचारा उतनी दूर से आ रहा है जा रहा है आ रहा है जा रहा है, तो उनसे कहा कि जनाब हमारी ख्वाहिश है कि आप एक गधा खरीद लेते तो बड़ा अच्छा होता। मौजूदा जमाने में कोई कहे भाई एक साइकिल खरीद लो, एक बाइक खरीद लो, बाइक ना सही साइकिल ही सही, आसानी से आप मस्जिद आते जाते रहो। तो उनसे कहा कि लोगों ने साहब कराम ने कि भाई हमारी ख्वाहिश है कि आप एक गधा खरीद लेते और आसानी से मस्जिद आते जाते, मस्जिद आते इससे हम नहीं मना करते लेकिन आसानी हो जाती है आपको, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम बैठे हुए बातें चल रही दोस्तों के दरमियान। तो वो कहते हैं लेकिन नहीं भाई मैं नहीं चाहता, मेरी ख्वाहिश यह है कि मेरे हर कदम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरा अजर बढ़ाए, मेरे गुनाह माफ करे। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुन करके कि तुम जो कुछ चाहते हो वो सब तुम्हें दिया गया, सब मिलेगा तुम। तो ये मस्जिदों की तरफ आना ये मामूली ना समझिए, ये बहुत कीमती है। और इसी से उस हदीस को जोड़ लीजिए जिसमें है कि जमात के साथ नमाज पढ़ने का सवाब तन्हा नमाज पढ़ने के मुकाबले में 27 गुना बढ़ता है। ये यही सब वजूहत, आदमी वजू करता है अपने घर पर चलकर आता है और सिर्फ इसलिए आता है कि वो ये सोचता है कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए उनके उसके बंदों के साथ मिलकर सजदा करने जा रहा हूं, इसीलिए आता है। तन्हा नमाज पढ़ने के मुकाबले में जमात के साथ नमाज पढ़ने के दर्जात इसीलिए बुलंद, ये शख्स चलकर आता है। एक अपने घर में ही कहता नहीं नमाज तो पढ़ लिया अपने काम हो गए, यकीन हो जाएगा काम तेरा, नमाज तेरी अदा हो जाएगी, मगर जो दर्जात मिलने चाहिए थे, जो सवाब मिलने चाहिए, जिसकी बुनियाद पर तू नमाज पढ़ रहा है, जिसकी बुनियाद पर तू सलात कायम कर रहा है, जो तू चाहता है अपने सलात की वजह से कि मेरे जो है दर्जात बुलंद हो, मेरे नेकियां बढ़े, जब वो इजाफा चाहता है तो यहां क्यों नहीं आया? एक का 27 मिल रहा और उससे ज्यादा आदमी के खुलूस के एतबार से उसका कोई पता नहीं है। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो तुम्हें तो आधा आदि तरीक सदाका, रास्ते से तकलीफ देह चीज का हटा देना ये भी सदका। और इस सिलसिले की और भी कई एक रिवायतें हैं। एक रिवायत में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين। ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि हजरते और अबू हुर्रा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि मैंने एक शख्स को जन्नत में टहलते हुए देखा। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं मैंने एक शख्स को जन्नत में टहलते हुए देखा, यतकल्लब फिल जन्ना,
घूम रहा है आराम से, सैरो तफरी कर रहा है पार्क में, जैसे हम सैरो तफरी करते हैं। जन्नत के पार्क में सैरो तफरी कर रहा है, क्यों तफरी कर रहा है, क्यों पहुंचा जन्नत में? आपने जो नेकी बताई वो सुनिए कितनी कीमती है। फी शजरतिन कताहा मिन ज़हरित तय्यिब, एक पेड़ था रास्ते में जिससे मुसलमानों को तकलीफ होती थी, उसने उसे काट दी। यहां से लोग गुजरते तकलीफ पहुंचती लामे से हटा। और एक दूसरी रिवायत इसी तरीके की है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैनमा रजुलुन यमशी बितरीकिन वजदा हुस्ना शौकिन अला तरीक, कि एक शख्स रास्ता चल रहा था, रास्ता चलते हुए उसे एक कांटा नजर आया, एक कांटा, तुम्हें तो लादा अला तरीक, तकलीफ दे चीज को रास्ते से हटा देना, एक कांटा नजर आया, फअखरहू, उसने उसे उठाकर दूसरी जगह हटा दिया, फशकरल्लाहु लहू फगफर लहू, मुत्तफक अलैहि रिवायत है बुखारी मुस्लिम की। उसने उस कांटे को रास्ते से इसलिए हटा दिया कि लोगों को उस कांटे की वजह से तकलीफ पहुंच सकती थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके इस अमल की कद्र की और उसे बख्श दिया। एक कांटा कितनी कीमती चीज है। आमतौर पर हमारे एक मिजाज ये भी कि बड़ी नेकी करे तो ही नेकी, कोई बड़ी मस्जिद बनाए तो ही जन्नत में घर बना, ये तसव्वुरात हमारे गलत है। हर वक्त नेकियों में भीतना चाहे छोटी ही क्यों ना हो वो भी नेकी, तो कांटा हटाना कौन सी बड़ी नेकी है? चलते हुए आपने पैर मार दिया तो भी हट गया, चलते चलते पैर मार दिया तो हट गया, साइड में चला गया। लेकिन हम तो चलते चलते साइड में पैर मारते हैं, बीच में आ जाता है, उल्टा मामला है। गाड़ी में चलाते हैं तो इतने हॉर्न बजाते हैं कि चलने वाला बेचारा पड़ोस में घबरा जाता है, कोई मसला तो नहीं पेश आया। या नौजवानों का जो मामला है आप देखते होंगे कि वो एक्सीलेटर इतना जोर से बढ़ा देते हैं कि पड़ोसी एकदम अचानक चौंक के उछल जाता है, कोई मसला खतरनाक पेश आया। और सर्वे रिपोर्ट है इंकलाब की कि सबसे ज्यादा बाइक में रेसिंग करने वाले अगर कोई कौम है तो मुस्लिम कौम, मुस्लिम नौजवान, इंकलाब की सर्वे रिपोर्ट। उसने पूरे मुंबई के जो बाइक बेचने वाले जो दुकान है शोरूम्स वहां से उसने रिपोर्ट निकाली कि ज्यादा सीसी के बाइक कौन लोग खरीदते हैं, तो मालूम हुआ कि मुस्लिम नौजवान खरीदते हैं। क्यों खरीदते हैं? मालूम हुआ कि ये सिर्फ रोडों पर रेसिंग करते हैं। ये हमारी कौम है, ये हमारी कौम है, जहां ये सिखाया जा रहा है कि तुम तकलीफ देह चीज को रास्ते से हटाओ। तकलीफ देह चीज में सिर्फ कांटा ही थोड़ा है, कोई भी चीज जो इंसानों को, लोगों को, आम इंसानों को तकलीफ पहुंचाती है, कोई भी काम, उससे तुम रास्तों को महफूज बना दो, ये चीज असल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चीज इसी सिलसिले से फरमाई है कि आपसे कुछ सहाबे किराम ने कहा अल्लाह के रसूल हम रास्ते में बैठते हैं, तो आपने कहा फातु हक्का, रास्ते कहां पता करो, आपने तो पहले मना फरमाया कि रास्ते मत बैठा करो, ये अच्छी चीज नहीं। आज हमारे यहां रास्ते में बैठना ही सबसे अच्छी चीज है, घरों से निकलकर चार नौजवान बैठ जाएंगे गप्पे मारेंगे, आपने कहा मत बैठा करो, तो कहा अल्लाह के रसूल ये माल माल अनाबुद्दीन, हमारे लिए इसकी सवाई कोई चारा ही नहीं है, इतनी जगह नहीं है घरों में कि हम बैठ सकें, तो हम चार दोस्त बैठ जाते हैं रास्ते में, तो आपने समझ फिर उसका हाथ अदा कहा। हक क्या है रास्ते का, रास्ते का हक क्या है? किसी को सताना नहीं, अगर कोई भूला भटका है तो रास्ता बता दे, हमारे यहां तो कोई भटक गया तो उसको इतना मजाक उड़ाएंगे बेचारा वही परेशान हो जाए। अजीब मामला, बहुत कम ही नौजवानों का खुसूसन मामला, और आज तो अगर जाने भी बोले उससे पूछ लीजिए भाई, आगे भी दुकान से पूछिए, आसानी से टाल देने वाला मामला। हमारा दीन कह रहा है उसका रास्ता बताओ, अगर तुम्हें इल्म है, नहीं इल्म है तो कम से कम उसकी मदद करो कि चल के खुद चले जाओ, चलो बता देता हूँ, फ्री बैठे हैं तो, आपके पास वक्त नहीं है तो आपको कोई नहीं कहता यार जबरदस्ती करो अपने ऊपर, फ्री बैठे हैं तो क्या जरूरत, क्या आपको हर्ज जा हो रहा है, क्या परेशानी हो रही है उसके साथ उठ गए जो आपको पहचानता है, रास्ता बता किधर यार, और अगर किसी को जानते हो उस रास्ते पर जा रहा है तो बैठा दिया चला गया तो क्या परेशानी। लेकिन हम ऐसा नहीं कर रहे हैं जबकि हमें ऐसा करना चाहिए था। हम उस नबी के मानने वाले हैं जो लोगों के बोझ उठाया करते थे। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का शुरू वाला वाकया आप याद कीजिए, बहुत मशहूर बात है, बारहा सुना होगा। हजरत आयशा उसकी रावियां हैं, कहती हैं कि बहुत लंबी रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही नाजिल हुई तो आपकी क्या कैफियत हुई, फिर किस तरीके से आप अपने घर आए, आपने हजरत खदीजा से कहा मुझे चादर ओढ़ा दो, जब होश आया तो आपने हजरत खदीजा से सारे वाकयात बयान किए और ये कहा कि मुझे अपनी जान का डर लग रहा है। हजरत खदीजा ने क्या बातें बताई उसको आप ध्यान दीजिए। फकाल खदीजा तब अखबार अल खबर लकद खशीतु अला नफसी, मोहम्मद रसूलुल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा को सारी बातें बताई जो आपको गारे सौर में पेश आई थी, और उसके बाद हजरत खदीजा से कहा लकद खशीतु अला नफ्सी, मुझे अपनी जान का डर लग रहा है, अपनी जान का मुझे डर लग रहा। बड़ी कीमती हदीस है और बहुत ही कीमती नसीहतें इसमें हम सब मुसलमानों के लिए। फकालत खदीजा तुकल्ला वल्लाहि मा यखदीक अल्लाह अबदा, जबकि अभी कुफर का मामला है, अभी इस्लाम का मामला नहीं, अभी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह खबर नहीं है कि मैं नबी बनाया जा चुका हूं, अभी हजरत खदीजा को यह खबर नहीं है कि मेरा शौहर नबी, कोई खबर नहीं, लेकिन वो भी अल्लाह को मानते थे। कुफारे मक्का भी अल्लाह को मानते थे। हम में और उनमें जो फर्क था यही था कि वो अल्लाह को मानने के साथ साथ किसी और को अल्लाह के सामने सिफारशी बनाते थे। नबियों और उनकी कौमों में हमेशा टकराव की वजह यही रही है कि अल्लाह के साथ किसी और को मत मानो। ऐसा नहीं था, ये तो मौजूदा दौर में ये पोजीशन भी कि हम लोग अल्लाह को ही नहीं मानते, एक नई चीज बना ली। हमेशा से यह रहा कि अल्लाह को मानने वाले ही रहे दुनिया में। आज भी आप जिस मुल्क में रहते हैं, अगर मुझसे पूछे सबसे बड़ा होगा तो ऊपर वाला, ऊपर वाला है कौन, यानी कोई उनकी फितरत में भी ये चीज शामिल है कि कोई है सबसे बड़ा। तो हम में और कुफारे मक्का में या मोमिनों और काफिरों में जो फर्क की चीज थी यही, वो यही थी कि वो अल्लाह के साथ किसी और को मानते थे, लेकिन अल्लाह को मानते थे बहुत बड़ा। हजरत खदीजा ने, तफसील की तरफ नहीं जाना चाहता, आप जानते हैं सब, हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कल्ला वल्लाहि मा यफ्तीक अल्लाह अबदा, ऐ मेरे शौहर नामदार, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला हरगिज हरगिज आपको बर्बाद नहीं करेगा, हरगिज हरगिज रुस्वा नहीं करेगा। आप तो अपनी जान का डर रहे, मैं कहती हूँ रुस्वा भी नहीं होंगे, जान तो बड़ी चीज, अल्लाह आपको हरगिज हरगिज रुस्वाई में नहीं डालेगा। क्यों नहीं डालेगा? वजूहात जो बताई वो आज हमारे इस मौजू से मुतालिक। हजरत खदीजा ने कहा इन्नक लतसिलु रहीम, आप तो रिश्तेदारियों को जोड़ते हैं, वतहमिलुल कल, बोझ उठाते हैं लोगों का, वतक्सिबुल मादूम, और जो शख्स बर्बाद हुआ जा रहा है, मादूम के माने बर्बाद होने के करीब है, जो आप उसको कमवाते हैं, कमवाते हैं, ये मैं तर्जुमा जानबूझकर कर रहा हूं, कमवाते हैं। जो शख्स कोई धंधा नहीं पाता उसे धंधा दिलाते हैं, भैया उसे काम दिलाते हैं, मुंबई रिजवान में धंधा दिलाते हैं, उसकी छोटी सी कहीं लगवा देते हैं ठेला, खुद ही ठेला खरीद देते हैं। वो तो कल जैफ, आप मेहमान नवाजी करते हैं, वो तो इन वाला नवाई बिल हक, और हक के मामला में आप मददगार बनते हैं दुनिया में, कि क्या ये नेकियां नहीं है? इन नेकियों की बदौलत एक औरत जिसको अल्लाह ने सलाहियत दी थी समझने की, जिसके अंदर भलाइयों का जज्बा था, जो मुस्तकबिल को पहचान गई थी। मैं ये जुमला इसलिए कह रहा हूं कि हजरत खदीजा को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कई रिश्ते मिले थे, दो शौहरों के उनके वफात हो चुके थे, फिर कई रिश्ते आए, हजरत खदीजा ने कहा ना अब शादी नहीं करूंगी, मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह से खुद रिश्ता कर लिया। इसका मतलब वो औरत कितनी जहीन रही होगी, कितनी समझदार रही होगी कि एक शख्स में नेकियां देखकर यह समझ गई कि इसके साथ रहने में मेरा भला है। वो औरत अपने शौहर की तारीफ इन अल्फाज में कर रही है, ये नहीं कह रही कि तुम बहुत कमाते हो, तुम बड़े हैंडसम हो, तुम बड़े खूबसूरत हो, तुम मक्का को तो ऐसे चलाते हो कि मक्का वाले तुम्हारा क्या बिगाड़ सकते, ये नहीं कहा। आज हमारे यहाँ जो है भलाइयों का यही माना है, पूरा महल्ला इसकी मुट्ठी में है, कोई हिल नहीं सकता इससे, ये जिधर देख ले नौजवान हट जाते हैं, इतना ताकतवर है। हजरत खदीजा ने क्या तारीफ की, वो आप देखिए, हजरत खदीजा ने कहा कि आप तो रिश्तेदारियों को जोड़ते हैं, आज हमारे रिश्ते किस कदर कट गए हैं, उसके अपने अपने घराने की अगर मिसाल है तो पोजीशन ये है कि बाप बेटे से आजिज होने की वजह से उसके स्कूल के बाद भी ढेर सारे ट्यूशन लगा देता है ताकि इसका टेंशन मुझे ना रहे। एक कौन सा रिश्ता है भैया, अभी कल मैं जिस बिल्डिंग में रहता हूं उस बिल्डिंग में औरतें ये बात कर रही है, छोटा बच्चा अभी केजी में पढ़ रहा है, बोले ये दोपहर में ही आ जाता है, दिन भर आ जाता है, बोले भारी परेशान ना हो, जैसे पहली में गया इसका जो है बैग पड़ जाएगा, ट्यूशन लगा देगा दो तीन, यही रिश्ता है अपने बेटे से, यह हाल है दुनिया का कि इसको इस तरह से उलझा दो कि हमारे पास ना आए, परेशान है हमें इससे।
अल्लाह अकबर, ये हमारा रिश्ता है। और ये बच्चों के साथ है मामला, बूढ़ों के घर पे वही मामला है। दिन भर बैठ के खांसते रहते, हरदम खाना चाहिए, हरदम भूखे हो जाते हैं, कितना इनको हम संभालें। इसलिए ओल्ड हाउस में डाला उन्हें। हमारे यहां ये चीजें चल गई है जनाब, क्या ये नेकी नहीं है? और अगर कोई बंदा नेकी करता भी है इस सिलसिले में, तो अपने वालिदैन के लिए ज्यादा एक नौकर ज्यादा रख देता है, बहुत दौलत दी अल्लाह ने, तो खुद नहीं करता। कभी ये नहीं हुआ कि अब्बा हुजूर मैं अपने हाथों से आज आपको खिलाऊंगा, बैठकर आज आपके साथ खाऊंगा, बहुत दिन से नहीं खाया है। कभी अपनी माँ के पास ये नहीं बैठता कि अम्मी तेरे गोद में कभी सोया नहीं, समाना हो गया, आज तेरे गोद में सर रख के सोऊंगा मैं, या अम्मी तू मेरे सर में मेरे गोद में सर रख, आज मैं तेरा सर दबाऊंगा। कहां होता है? बड़े होने के बाद तो दूसरा गोद नजर आता है हमें। हमारे साथी एक बार कहने लगे, बड़ी प्यारी बात इस सिलसिले में, बड़ी कीमती है मेरी निगाह में, तो हो सकता है आपको भी अच्छी लगे। एक दोस्त कहने लगे कि हमारा मामला ये हो गया है कि हम हर वक्त बच्चों पे खर्च, बच्चों पे खर्च, बच्चों पे खर्च, जो कमा रहे हैं बस यही दिए जा रहे हैं। बच्चे को बैग चाहिए, बच्चे को नया यूनिफॉर्म चाहिए, इसके नया कपड़ा चाहिए, पुराना हो गया, खाने के लिए चाहिए, रहने के लिए चाहिए, गाड़ी चाहिए, मोबाइल चाहिए। हरदम बच्चा ये देखता है कि अब्बा मुझे ही दे रहे हैं, कभी ये नहीं देखता कि अब्बा ये कहते हैं अम्मी को भी चाहिए, अब्बा को भी चाहिए। बचपन से ही उसके दिमाग में बैठ जाता है कि बच्चों को ही देना चाहिए, बाप को नहीं देना चाहिए। हम खुद अपने बच्चों की लाशौरी तौर पर तरबियत कर रहे हैं कि बेटा अपने बेटे को ही देना, मुझे मत देना। यही है, इसी तरबियत की बुनियाद पर वो बच्चा जब बड़ा होता है तो पहचाने रहता है कि नहीं, मेरे अब्बा ने भी यही काम किया था, वो अपने बेटे को देते थे, सब नहीं पहुंचाते थे, तो लाशौरी तौर पर उसके दिमाग में बैठ गया कि बच्चों को ही देना चाहिए, ये मेरा मुस्तकबिल है। हालांकि वो फिर वो दूसरा अगली नस्ल में उसका मुस्तकबिल दूसरा हो जाता है, माँ बाप को नहीं देता। तो हमारा ये तसव्वुर बनना चाहिए, बच्चे के सामने बैठे, नहीं ये अम्मी का, ये अब्बू का, ये भाई का है मेरे, तो उसके तसव्वुर में बैठेगा कि नहीं निकाल भी हमें, इधर भी जाना चाहिए, तो बड़ा होगा तो वो भी ये काम करेगा। लेकिन हम ऐसा करते ही हजरत खलीजा ने कही नकल तसीलुर रहम, आप रिश्तेदारियों को जोड़ते हैं। और कैसे जोड़ते थे आप, एक वाकया सुनाता हूं आपको, कितना प्यारा सीरत में मिलता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि जब आप अभी नबी नहीं हुए हैं, बड़े हुए थोड़े से, अबू तालिब के पास रहा करते थे, और अबू तालिब गरीब आदमी, तो आपने बचपन ही में क्या शऊर था आपका कि सोचा चचा जो है गरीब आदमी, औलाद ज्यादा, लाओ मैं भी खिदमत करूं, आप मक्का वालों की बकरियां चराने लगे। और उसके बाद एक तरकीब भी सोची जनाब, एक तरकीब सोची, अपने चचाओं को इकट्ठा किया, चचाओं को इकट्ठा करने के बाद उनसे कहा कि अबू तालिब गरीब आदमी है, औलाद ज्यादा, हम इनकी मदद करें। कहा कैसे, हम तो देते हमें रकम, हम उन्हें रकम देते रहते, और क्या मदद करें। बोले ऐसे नहीं काम बनेगा, अबू तालिब का एक बेटा मैं ले लेता हूं, एक बेटा आप ले लीजिए, एक बेटा आप ले लीजिए, बोझ कम हो जाएगा। और एक के लेने से क्या फर्क पड़ रहा है, आपके अगर चार पांच औलाद है, एक और आ गई तो क्या परेशानी, उन्हीं बिस्तरों में गुजारा हो जाएगा, उसी खाने में गुजारा हो जाएगा, और एक का बोझ भी हल्का हो गया। औलाद भाइयों की लेना तो बड़ी दूर की बात है, हम भाइयों को लेने के लिए तैयार नहीं है, हमारी पोजीशन है आज अल्लाह रब्बुल आलमीन हम पर आप पर रहम फरमाए कि हम अपने भाइयों की भी सोचने को तैयार नहीं। अगर एक भाई गरीब हो गया तो सलाम दुआ भी बंद हो जाती है, नहीं इसको अगर साथ में खड़ा किया मैंने फटे पुराने कपड़े के, आपका भाई है क्या? नहीं नहीं ऐसा लग नहीं रहा कि भाई है। अरे आपका देखिए सूट बूट फटा, आपको भाई नहीं लग रहा है? और हम कहते हैं हाँ भाई कुछ ऐसा ही मामला तारुफ नहीं करवाता थे। बहुत दफा तो ये मामला होता है, एक साहब ने एक मरतबा, गांव की बात है वहां बैठा, तो बातें चली ऐसी, दुनिया की बातें निकलती रहती हैं, तो तनख्वाह है आजकल लोग मालूम करके उसी बुनियाद पर जो है दर्जा मुतय्यन करते कि इन्हें हम कितना जो है एहतराम दें। ये बड़ा मामला टेढ़ा हो गया है। एहतराम इस बुनियाद पर नहीं होता कि एक शख्स कितना अच्छा है, एहतराम इस बुनियाद पर कमाता कितना है। तनख्वाहों की बात नहीं हुई, उलमा हजरात की तनख्वाहें कितनी आज बहुत ऊंची भी हो गई, तो 20-25 तक अगर पहुंच गए तो ये समझिए उलमा के मेराज बहुत ऊंचाई तक पहुंच गए। जो कुछ अल्लाह मुझे दे रहा था मैंने बताया था, बहुत कम है। अरे मैंने कहा मेरा इससे चार गुना कम कर दो उसमें भी लोग जी रहे हैं, मेरा तो बहुत ज्यादा है भाई। तो खुद ही फिर उसके बाद पलटे, मामला पलट गया। हाँ मेरा एक घराने ही का है, मैं समझता हूँ तो 500 भी महीने का नहीं कमाता होगा, ऐसा वो खुद कह रहे हैं। तो मैंने कहा तो फिर आपकी आजमाइश है जनाब, वो सऊदी वगैरह में रहते थे बाहर नहीं।
मैंने कहा आपकी आजमाइश है, अगर वो 500 भी नहीं कमाता और आप जानते हैं और आप नहीं पहुंचा रहे हैं, अल्लाह के आपकी पकड़ होगी। इन्नका लतसिलुर रहीम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह आपको रुस्वा इसलिए नहीं करेगा क्योंकि आप रिश्तेदारियों को जोड़ते हैं। अबू तालिब का कसीरुल आयात है, उनके बच्चों को बंटवा दिया भाइयों में, एक एक बच्चा ले लो, इसकी खाने पीने की भी हो गई का इंतजाम हो गया, इसके तालीम तरबियत का भी इंतजाम हो गया। आप अपने बच्चे को साल में दो बैल खरीदने के बजाय एक ही खरीदो भाई, उसका भी काम हो गया। दिन भर में वो दसियों पूड़ियां खा जाता है बच्चा, दस दस रुपए के कुरमुरे और चुरमुरे, सेहत भी खराब और पैसे भी जाए, लेकिन वो हम दूसरों को नहीं दे सकते। तो ये भी नहीं किया, इनको भी किया जाए। उसके बाद कहा फतहमिलुल कल, बोझ उठाते हैं। इस सिलसिले में भी ढेर सारे वाकयात मौजूद हैं, मैं वाकयात की तरफ नहीं जाना चाहता। वह तकसेबुल माजूम, और जो बिल्कुल परेशान हाल हो, मिटा जा रहा हो, आप उसे कमवाते भी हैं। अब जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 साल के थे, वैसे तो बचपन से लेकर के हर उम्र में नबी बनाए जाने से पहले भी ढेर सारे वाकयात हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ताल्लुक से कि आप नेकियों की तरफ मायल ही रहा करते थे। यहां तक कि गारे हिरा में जो जाके बैठते थे वो भी तो एक नेकी थी। वो सोचते थे कि कैसे सुधारूं मक्का वालों को। हमने भी कभी सोचा कि मैं क्या तरकीब इख्तियार करूं कि मेरा महल्ला सुधर जाए? महल्ला दूर की बात, क्या तरकीब इख्तियार करूं कि मैं खुद सुधर जाऊं, मेरा घराना सुधर जाए, मेरी बीवी सुधर जाए, मेरे बच्चे सुधर जाए? ये भी तो एक ये सोच भी नहीं की, ये सोचना भी नहीं की है कि मैं कैसे इनको सही रास्ते पे लगाऊं। खुद तो चले आए नमाज को, बच्चे कभी नहीं कहते। क्या बच्चे को नमाज के लिए लाना नेकी नहीं? क्या बच्चे को अच्छी महफिलों में बैठाना नेकी नहीं है? अरे अब तो ये परेशानी हो रही है कि बच्चे अगर किसी ऐसे कॉलेज में पहुंच जाए, मैं एक ऐसे शख्स को जानता हूं जिसका बेटा 12वीं के बाद ऐसे कॉलेज में पहुंच गया, ब्राह्मण कॉलेज, नमाज की कोई हालत सही नहीं। अब वो मां जब भी फोन करती है, बाप जब भी फोन करता है, बेटा नमाज पढ़े, कहता है अबू अगर मैं ही जाऊं पढ़ने तो चाहे कितने दिन तक वो बेचारा संभलेगा। लेकिन आज मजबूर है इंसान पढ़ाने को, कहां कहां दाखिला हो जाता। तो ऐसे बेटे पर अगर मेहनत ना की जाए तो उम्मीद है कि वो मुस्तकबिल में बचकर निकलेगा वहां से, नमाजी होगा, उसके आमाल दुरुस्त रहेंगे। तो ऐसे पर मुस्तकिल मेहनत होनी चाहिए, हमारे दिमाग में रहे कि भाई बेटे क्या हाल है, नमाज पढ़े, कोई किताब पढ़ा पढ़ो, ये दीनी किताब पढ़ लो। और आजकल तो बड़ी आसानियां, मोबाइल भेज दिए बेटा, ये किताब तुम्हारे लिए भेज रहा था, इसको पढ़ना, आसानियां हो सकती, मगर हम ये भी नहीं कर पाते। बल्कि यहां तक होता है कि भाई बेटा आया है और ट्यूशन पढ़ा दिया, ईशा में नहीं थक गया, खाना खिलाओ, खिला दो, ईशा के लिए नहीं जाना उसे, दुनिया भर के ट्यूशन कराए, वहां में थक रहा था, नमाज में आया थक रहा है, दुनिया भर के ट्यूशन किया उसने, क्यों ऐसी फिक्र है? हमारी फिक्र सिर्फ असल में इसलिए है कि हम चाहते दुनिया ही को हमने सब कुछ समझ लिया, दुनिया ही को सब कुछ समझ लिया, यही जो कुछ मिलने वाला यही मेरी कामयाबी है, अल्लाह अकबर। हालांकि ये तो कुछ है ही नहीं, ये तो कुछ है ही नहीं। आप बार बार सुनते हो कि इस दुनिया की अगर कुछ है अहमियत होती तो अल्लाह रब्बुल आलमीन काफिर को एक घूंट पानी नहीं देता, इसको कोई हैसियत नहीं। और बाज दफा तो एक इंसान इंतहाई खस्ता हालत में होता है और वो इस दुनिया का सबसे बेहतर इंसान होता है, अपनी ही नेकियों की बुनियाद पर। दुनिया उसके पास नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से एक शख्स गुजरा, बाल बिखरे हुए, कपड़े गर्द आलूद, चेहरे पर भी मुरझाहट, गुर्बत के आसार नुमाया। आपने पूछा कि पहचानते हो, कहा कौन है ये इसके बारे में आप कि क्या राय है? तो कहा अल्लाह रसूल, ये तो अगर किसी को सलाम भी कर तो सही से जवाब ना दिया जाए, ये अगर किसी के पास सिफारिश ले जाए तो इसकी ना सुनी जाए, इसकी बात कोई सुनने वाला नहीं। फिर थोड़ी देर बाद एक शख्स हट्टा कट्टा गुजरा, इंतहाई खूबसूरत, बेहतरीन पहने हुए। आपने कहा आप इसके बारे में क्या राय? तो लोगों ने कहा अल्लाह, ये तो कौम का सरदार है, तो बहुत अहम आदमी है, ये अगर किसी से कह दे तो कोई इसकी बात टाल नहीं सकता। तो कहा लेकिन अल्लाह के नजदीक जिसकी पहले तुमने कमियां गिनाई थी और जिसकी अब तुम भलाई गिना रहे हो, इस भलाई वाले सैकड़ों के मुकाबले में अल्लाह के नजदीक वो एक बेहतर। लेकिन हमारे तो निगाह में यही बेहतर है जनाब, इसके पास दुनिया है, बेहतरीन गाड़ी से घूम रहा है, बेहतरीन कपड़े हैं इसके पास, सूटेड बूटेड है, इसके बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हैं,
इसलिए बहुत अच्छा। नहीं जनाब, तसव्वुर बदलिए, तसव्वुर बदला जाए। तसव्वुर यह हो कि जो नेक है वही बेहतर है, अल्लाह के नजदीक वही शख्स बेहतर है। हमारे नजदीक चाहे जितना बेहतर उसकी कुछ उससे हर्ज नहीं पड़ता। अल्लाह के नजदीक वही बेहतर है जो अल्लाह से सबसे ज्यादा डरने वाला हो। नेकियों के लिए ऐसे ही बहुत सारे रास्ते हैं। एक हदीस अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की है, बड़ी कीमती हदीस इस सिलसिले में है। अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है और मुत्तफ़क अलैह रिवायत है। कहते हैं हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला कुल्ले मुस्लिमिन सदका, हर मुसलमान पर सदका देना वाजिब है। काला अराइत इन लम यजिद, अल्लाह के रसूल आपका क्या ख्याल है अगर उसके पास कुछ भी ना हो सदका देने के लिए तब क्या है। अल्लाह जजाए खैर दे सहाबे किराम को, उन्होंने इस्लाम को हमारे लिए आसान बना दिया, सारे सवाल पूछ करके हल कर दिए, कुछ बाकी नहीं बचा है। हम कह सकते थे कि अल्लाह रसूल ने कहा सदका करो, मैं फकीर आदमी है ही नहीं, बाल बच्चों से खाने के बाद मेरे खाने के बाद कुछ बचता ही नहीं, कहां से दूंगा सदका। उन्होंने तभी पूछ लिया था, अगर किसी शख्स के पास सदका देने के लिए रकम नहीं है तो उसे चाहिए कि अपने हाथों से कुछ काम करे, मेहनत करे, कहीं मजदूरी करे तो खुद भी फायदा उठाए और सदका भी दे दे। साहबे कराम का यही मामला था। मशहूर वाकया है कि गज़वे तबूक के मौके पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सदके का ऐलान किया, आपने सुना होगा अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पूरा घर ले आए, अबू हज़रत उमर अपना आधा घर ले आए। एक सहाबी ऐसे थे जिनके पास कुछ नहीं था, घर पहुंचे देखा कुछ नहीं, शाम के वक्त ऐलान हुआ सुबह देना है, शाम ही में निकल पड़े मदीना में, गली घर घर घूमने लगे, भाई कोई काम है दे दो। हम होते तो दिन भर तो काम किया, थके हुए हैं, खाकर सो रहे हो गई। रसूल ने कहा तो क्या है ही नहीं, तो मेरे ऊपर फर्ज कहा है ही नहीं मेरे पास, तो मैं दूंगा कहां से। लेकिन कुर्बान जाइए ऐसे सहाबे कराम पर, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें अपने नबी का साथी बनाया और इसीलिए वो इस उम्मत के सबसे बेहतरीन अफराद हैं। वो निकले और घर घर घूम करके, भाई कोई काम हो तो बता दो, कोई काम हो तो बता दो। एक यहूदी ने कहा ठीक है काम चाहिए, मेरे बाग में पानी चला दो। रात भर पानी चलाया, थोड़ा सा जौ मिला, सुबह अपने दामन में समेटे हाजिर हो, सुबह अपने दामन में समेटे एक लफ जौ हाजिर हो गए और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो एक लफ जौ लेकर के पूरे ढेर पर दूर तक फैला दिया और उससे बताना ये मकसद था कि जितने सदकात अभी तक वसूल हुए हैं ये सब पर हावी है, इसलिए कि इतने खलूस से आया है कि आपके पास था लेकर आए थे, इसके पास नहीं था ये उसका इंतजाम करके लाया, तो ये हावी हो गया सब पर। तो अल्लाह हजरत अबू मूसा अशअरी के अल्लाह तआला ने सवाल किया है, अल्लाह रसूल अगर उसके पास ना हो तो क्या करे। हयामलु बियदैही फयंतफिउ नफ्सहु वयतसद्दक, काम करे तो खुद भी फायदा उठाए और सदका भी दे दे। काला अराइता इन लम यस्तत, आपका क्या ख्याल है अगर इसकी भी ताकत ना, काम करने की भी ताकत नहीं है। आप बोलिए काम करने की भी ताकत नहीं है उसके पास कि वो काम करके कमा सके, मजबूर हो चुका, या तो माजूर है या मजबूर है, हाथ पर सलामत नहीं है, तो बुरा हो गया, काम करने के लायक नहीं, अब क्या करे, कैसे सदका करे, नहीं कर सकता, मजदूरी करके भी नहीं ला सकता। قال يعين ذا الحاجة ذا الحاجة الملهوف, किसी परेशान हाल जरूरतमंद की मदद कर दे। अब यहां सोचने की चीज है, नुक्ते की बात, कि उसके पास खुद भी नहीं, कमा भी नहीं सकता, अब कैसे मदद करेगा जनाब। अब का मामला ये हो कि जुबानी मदद, सीधी सी बात हुई, अब जुबानी मदद करे, किसी को दीन सिखा दे, किसी को रास्ता बता दे, किसी को गलत काम से रोक दे, ये भी नहीं किया क्योंकि वो कर ही नहीं सकता, बकिया बातें वो चली जा चुकी। अराइत इन लम यस्तते, इसकी भी ताकत ना हो, मैं नहीं जानता रास्ते, और बताने की पोजीशन मिले तो किसी को बुराई से रोके तो मार खाएगा, पोजीशन में अराइत इन लम यस्तते। قال يأمر بالمعروف يا بالخير, भलाई का हुक्म दे या भलाई, मारूफ या खैर का लफ्ज आपने इस्तेमाल किया, इसका हुक्म दे, यानी बुराई से रोके, चलो फिर जाए इससे अगर खतरा है तो। قال أرأيت إن لم يفعل,
हाँ अगर ये भी ना करे तो क्या ख्याल है आपका, यानी भलाई का हुक्म देने की भी ताकत नहीं, ये भी नहीं कर पा रहे, तब क्या? ये कितनी नेकियों के रास्ते बता रहे हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितनी नेकियों के रास्ते। अगर भलाई का हुक्म देने की ताकत भी उस बंदे में नहीं है तो क्या करे? तालायुम से को अनिश्चर फैनहा सदका, बुराई से रुक जाए ये भी सदका, ये भी भलाई। बुराई से रुक जाए यानी उसकी बुराई से कोई शख्स परेशान ना हो, उसकी बुराई से किसी शख्स को तकलीफ न पहुंचे। अब वो हदीस याद कर लीजिए जो आपने बारहा सुनी होगी, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिहि व यदिहि, मुसलमान वो है जिसकी जुबान और हाथ से मुसलमान महफूज हो। आज इनफिरादी तौर पर भी, इज्तिमाई तौर पर भी, छोटी सतह पर भी, बड़ी सतह पर भी, जमाती सतहों पर भी मुसलमान हर एक से परेशान है पोजीशन। इनके शर से खुद मुसलमान अपना भाई भी महफूज नहीं। इस पर आप यहां बयान बहुत सारे सुन चुके होंगे, तो यहां बातें आती है। मैं सिर्फ इशारा करूं कि इसी हिंदुस्तान में एक साहब ने चंद दिनों पहले कहा कि अबू बकर बगदादी या अमीरुल मोमिनीन, और चंद दिनों के बाद पहले कहा कि एक आकिनी सलफी, यानी एक पूरी जमात को तकलीफ में मुब्तला करने के लिए बंदे ने अपना मामला बदल लिया। ये जमाती सतह पर तकलीफ पहुंचाना नहीं तो है क्या? ये गवर्नमेंट की निगाह में आप एक शख्स को मुजरिम ठहराना चाहते हैं बिना सबब, कुछ ना कर सको तो कम से कम बुराई से तो रोके रहो अपने आप को, ये भी नहीं कर रही है दुनिया। और ये कौन कर रहे हैं? उलमाए खिलाफ कर रहे हैं, औज़बिल्लाह मिन शैतानिर रजीम। ये वो लोग कर रहे हैं जिन जो ये रसूल की जो है फरामीन और हिदायत जानते हैं, ये सारे काम हो रहे हैं। हम इंफरादी तौर पर भी एक दूसरे को सता रहे हैं। पहले ही मिसाल दे दी कि आज हम गाड़ियां चलाते हैं, अब पड़ोसी परेशान रहता है भाई इसके बच्चे तो इतना उधम मचाते हैं कि हम अपने घर में सीरियस नहीं बैठ पाते। पड़ोसी कहता है आप देखते होंगे कि इतना जोरदार कहे उसका टीवी का वैल्यू बढ़ा दिया जाता है कि पड़ोसी अगर चाहे पढ़ना तो पढ़ नहीं सकता। औरतें बाहर निकलकर इस कदर देर तक गुफ्तगू करती रहती, जोर जोर से ठाठे मार के हंसती रहती कि कोई मर्द घर में बैठा तो शर्मा जाता है बेचारा। ये हमारे महलों में हो रहा है, कहां अपने शर से बचा रहे हैं किसी को? हमारे यहाँ ये भलाइयां इनको हमने भलाई समझा ही नहीं, और इसी वजह से हमारे यहाँ परेशानियां हैं सब। हमें नमाज रोजे के अलावा भी जो भलाइयां बताई गई हैं, इन भलाइयों को भलाई समझना होगा, और इस ताल्लुक से हमें इनफिरादी सतह पर भी कोशिश करनी होगी और इज्तिमाई सतह पर भी कोशिश करनी होगी। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक्य इस ताल्लुक से बड़ा प्यारा है कि आप नबूवत से पहले 25 साल के जब थे, उस वक्त आप एक तंजीम में शामिल हुए। उस तंजीम का नाम था हिल्फुल फजूल, मुआहिदे हिल्फुल फजूल, बड़ा मशहूर वाकया, मेरा अंदाजा जानते होंगे, लेकिन उस पर जरा गौर करें कभी। सिर्फ जानने से काम नहीं बनता, उस जानने को हम खुद अपनी जिंदगी में शामिल करें, हमारे अमल से दुनिया जान जाए कि हाँ इनके नबी ने यह काम किया था। हिल्फुल फजूल मुआहिदा ये क्या था? चंद मक्का के लोग इकट्ठा हुए और उन्होंने आपस में यह तय किया कि अब हम मक्का में किसी पर जुल्म नहीं होने देंगे। अकेले अगर आप जुल्म के खिलाफ खड़े हो तो कमजोर पड़ जाएंगे, टीम खड़ी हो जाए तो मजबूत हो जाएंगे। कितनी टीमें हैं हमारे पास, कितनी टीमें हैं? आज अगर टीमें बनती भी हैं तो सिर्फ इसलिए मस्जिद कायम करना है। मैंने शुरू ही में कहा था कि हमने सिर्फ इसी एक काम को नेकी समझ रखा है, यकीनन ये नेकियों का महवर है, मरकज है, इससे इनकार नहीं। मस्जिद नेकियों का महवर और मरकज होना ही चाहिए, मगर सिर्फ यही एक नेकी है ये गलत तसव्वुर है। ये गलत तसव्वुर है कि सिर्फ यही एक नेकी है, सिर्फ मदरसे का क़याम ही नेकी है, सिर्फ मस्जिद का क़याम ही नेकी है, बल्कि अस्पतालों का क़याम भी नेकी है, मरीजों की खिदमत भी नेकी है, मरीजों के लिए आसानियां मुहैया करना भी नेकी है, अंधों के लिए आसानियां मुहैया करना भी नेकी है, रास्ता चलने वालों के लिए रास्ते को बेहतर रखना भी नेकी है, परेशान हाल की परेशानी को दूर करना भी नेकी है, एक बे जो है रोजी शख्स को रोजी से जोड़ देना भी नेकी है, एक जो है ऐसा शख्स जो भूखा है उसे खाना खिला देना भी नेकी। तो नेकी सिर्फ मस्जिदों का क़याम और मदरसों का क़याम ही नहीं है, हमने सिर्फ इसी को नेकी समझ रखा है। आज मुसलमानों के पास कितने अस्पताल ढूंढ डालिए, और वही उसी जगह दूसरों के ढूंढिए, ढेर सारे ट्रस्ट हैं, यही मुसलमान उनके यहां जाकर भिखारी बनकर खड़ा रहता, अपना भाई होता तो कितनी खुशी से जाता।
मुसलमानों के यहां जो सबसे बड़ी कमी इस सिलसिले में अस्पतालों के सिलसिले में है, जच्चा खाना कहीं नहीं मिलेगा आपको, औरतों का अस्पताल नहीं मिलेगा, डॉक्टर भी नहीं मिलेंगे औरतों के। हमारे पास पैसे वालों की कमी नहीं, न ये किसी पढ़ने वाले की मदद करते हैं, न अपनी बच्ची को पढ़ाते हैं। अभी चंद दिनों पहले किसी ने व्हाट्सएप पे पोस्ट किया, बड़ा अच्छा लगा कि वो लोग जो कहते थे कि पढ़ना गलत है, आज वो एक लेडी डॉक्टर की तलाश में, पढ़ाए नहीं तो मिलेंगे कहां से। लोग एतराज करते, भाई नहीं पढ़ने का कहीं इंतजाम दे रहे, पढ़ने का इंतजाम तुम्हारा कॉलेज होगा तब ना होगा, तुमने अभी तक पढ़ाया ही नहीं, कॉलेज के अलावा बने ही तो पढ़ने के इंतजाम किस कॉलेज में पाओगे। ये हमारी परेशानी, ये इसको हमने नेकी समझा नहीं था इसलिए परेशानी हुई, उसको नेकी समझना चाहिए था, वो काम भी करना चाहिए था, इस ताल्लुक से हमारी तंजीमें होनी चाहिए थी। अब ढूंढ आइए, और खसूस हम जिस मसलक से मुतालिक है, इस मसलक में तो और भी कमी है इस सिलसिले में, और भी कमी है इस सिलसिले में। इनके यहां बिल्कुल इस ताल्लुक से, किसी बच्चे के पढ़ने के ताल्लुक से, किसी जो है परेशान हाल की परेशानी को दूर करने के ताल्लुक से, एक बच्चा फारिग होने के बाद सर्टिफिकेट ढो रहा है, कोई तस्दीक हमारे पास नहीं जो उसके जो है प्लेसमेंट करवा दे। क्या हमारे पास जानकार नहीं है? क्या वो उनकी आफिसें नहीं खुलनी चाहिए? क्या अहले हदीस कोई शख्स इस किस्म की मालूमात लेकर के बच्चों की गाइडेंस नहीं कर सकता है दुनियावी? क्या दुनियावी गाइडेंस करना गुनाह है, वो नेकी नहीं है? क्या सिर्फ दीनी रहबरी ही नेकी है, दीन में दुनिया शामिल नहीं है? जबकि हमारी तस्वीरों में एक बात बड़े पैमाने कही जाती है, हमारी दीन दुनिया अगर नहीं, हमारी दुनिया ही हमारा दीन, हम दुनिया को अगर अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें तो ये दीन बनता है, मगर दुनिया है हमारे पास कहां? कहां हमने उसको नेकी समझा? अब यही हमारी परेशानी का सबब, यही हमारी परेशानी का सबब। तो हम इस सिलसिले में ये ध्यान रखें कि जितनी भी भलाइयां बंदों के लिए हो सकती हैं वो सब नेकियां, जितनी भी चीजें एक बंदे के लिए नफा बख्श हो सकती, उसकी उसके जिस्म के लिए, उसके रूह के लिए जितनी भी नफा बख्श चीजें हैं सब मुफीद है, और ऐसा ही बंदा अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है। एक रिवायत में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की जितनी भी मखलूकात है सब अल्लाह का कुंबा, अल-खल्क अयालुल्लाह कुंबा, और इसमें अल्लाह को सबसे पसंद वो शख्स है जो इनके लिए मुफीद हो, इनके लिए मुफीद हो। और इसी इफादे की वजह से हजरत खदीजा ने कहा था कि अल्लाह आपको रुस्वा नहीं करेगा। आज हमारा इफादा जानती है दुनिया, आज दुनिया को सिर्फ ये मालूम कि इनके बच्चे शरीर और ये दहशतगर्द, हमसे कहां से मोहब्बत हो। और अगर हमने अपने गांव के लोगों को बांट रखा है, दौलत न सही खिदमत ही बांट रखा है, कितने हमारे खिलाफ आएंगे? हमारे नबी ने तो ये सिखाया था सैयदुल कौमी खादिमुहुम, कौम का सरदार उनका खादिम होता है। हमने ये समझा कि नहीं, कौम का जो सरदार बने वो सबसे खिदमत ले। ये बहुत जो है फलसफे की चीज है, छोटा सा जो नुक्ता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना कि सैयदुल कौमी खादिमुहुम, ये छोटी सी बात नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जवाबेउल कलीम अता किए थे, छोटी सी बात कहते थे मानी का समुंदर होता था, ऐसे ही हदीस भी है। इसको अगर आप इस तरीके से समझें कि खिदमत करो तो सरदार बन जाओगे, खिदमत करके सरदारी हासिल कर लो, ये भी उसका मफहूम बना। हमने कहा खिदमत का जज्बा पैदा किया, जो अपने भाइयों की खिदमत ना कर सके वो गैरों की खिदमत कहां से करेगा, गैरों की खिदमत कैसे कर पाएगा? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ गैरों की भी खिदमत किया करते थे, सबकी खिदमत किया करते थे, तब ना अल्लाह ने सरदार बना रहा, सिर्फ सरदार ही तो सारे नबियों का सरदार बना दिया, अना सय्यिदुल आदम वला फखर, मैं आदम के बेटों का सरदार हूं, तो आदम के बेटों की खिदमत भी की उतनी की, इतनी खिदमत कि अल्लाह ताला ने कहा कि आप पर लाल लकबा खबर नफ्स का आला आसार है मिलने में मुझे बिहाद रहा जैसे अस्पा, ये खिदमत ही का जज्बा था कि हर बनी आदम में का हर बच्चा जहन्नम से बच जाए। बचाने की कोशिश भी चल रही है, बचाने की दुआ भी चल रही है, और उसके लिए मार भी खा रहे हैं, परेशानियां भी झेल रहे, सब कुछ हो रहा है, मगर करूं मैं काम, कहां ये खिदमत का जज्बा है? तो हमारे खिदमत करके दुनिया के सरदार बनो, ये इस हदीस का मतलब है। सैयदुल कौमी खादिम हो, कौम का सरदार उसका खिदमत गुजार होता है, यानी खिदमत करके सरदार बन जाओ। और ये एक ऐसा फील्ड है कि जिसमें आपको कोई पछाड़ नहीं सकता, खिदमत वाला फील्ड, इसमें मुकाबला आ रहा ही नहीं, हर मामले में मुकाबला आ रही,
तकरीर करने बहुत सारे मुकर्रर खड़े मैं इनसे लच्छेदार तकरीर करता हूँ, नमाज पढ़ाना है बहुत सारे इमाम खड़े भाई इनसे आवाज मेरी अच्छी है, अब बिजनेस कर रहे हैं वहां भी मुकाबिल खड़ा है, अब पढ़ रहे हैं वहां भी मुकाबिल खड़ा है, मैं खिदमत करने वाला दुनिया में कोई नहीं मिलता। ये ऐसी फील्ड है कि आप कदार अगर चाहे तो सरदार बन जाए, सारी दुनिया खिदमत करे। आप पढ़ते होगा कि सुना होगा बारहा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकलते थे घर से तो पूछते हुए जाते थे किसको कुछ मंगाना है, सबका ला देते थे। ये भी तो नेकी है, आखिर ये नेकी कब करेंगे? क्या हम पड़ोस वालों के साथ सब्जी नहीं ला सकते? क्या पड़ोस में अगर कोई बेवा यतीम गरीब मौजूद है तो क्या हम उसके यहां कुछ नहीं पहुंचा सकते? यहां तक ये हुक्म है कि अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई पड़ोसन अपनी पड़ोसन के यहां कोई मामूली चीज भेजने में भी शर्म ना करे, वलो फिर सनाशा दिन, चाहे वो बकरी का खुर ही क्यों ना भेज दे। अब असल में हमारे यहाँ बकरी खुर बड़ी कीमती चीज है, हिंदुस्तानी बहुत शौक से खाते हैं, बहुत कीमती है भाई, ठंडी मौसम में ज्यादा खाया करो, बड़ा गर्म होता है, अरे इसको फेंक दिया करते थे। आपके हिंदुस्तान में भी आप गुजरात वगैरह कच्छ वगैरह में चले जाए पाया और सिरा फेंक देते, बोले ये बेकार चीज है इसको नहीं खाया जाता। अब उनके लिए बेकार चीज है तो उनके खातिर कहा जा रहा है कि जिसको तुम बेकार समझ रहे हो ये भी भेजने में शर्माओ पर दे दिया करो। लेकिन हमारे यहाँ उल्टा भी है कि अगर किसी यहाँ भेजे क्या है भेज दिया, खाना पकाना नहीं आता, इसको दोनों तरफ मामला है, हम ना सही ढंग से कबूल करते ना सही ढंग से दे सकते हैं, कहां के इस्लाम है हमारे पास में। अरे अगर गलत चीज भी आ जाए जो चीज हमें ना पसंद हो तो भी कम से कम पड़ोसी के सामने तारीफ तो करते, क्या बेहतरीन चीज भेजा भाई आपने, बड़ा मजा है कुछ आया मुझे, खुश तो हो जाएगा बेचारा, आपके इस कहने से उसकी आदत अच्छी नहीं हो जाएगी, खुश तो हो जाएगा। कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी बीमार के पास जाओ तो उसे तसल्ली दो, ये भी नहीं कि बीमार की आदत करने जाना। बास तंजीमें तो बाकायदा इसके लिए अपने अफराद मुतय्यन रखती है कि गांव में कोई बीमार हो तो जाओ इयादत के लिए, हमारे यहाँ तो अफराद पहले से तंजीमें नहीं और वैसे भी कोई जाएगा कहां, फुर्सत ही नहीं भाई, नहीं मैं बहुत काम है, मैं खुद ही बीमार रहता हूँ कहां जाऊंगा मैं, तो इयादत के लिए जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको तसल्ली दो, तुम्हारे तसल्ली देने से बीमारी अच्छी तो नहीं होगी मगर खुश तो हो जाएगा। मोमिन को खुश करना भी नेकी, यहां तक कि मुस्कुरा के देखना भी नेकी है जनाब, मुस्कुरा के देखना भी नेकी एक मोमिन को। हदीस के अल्फाज हैं, मुझे अल्फाज नहीं याद आ रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मोमिन बंदा अगर किसी मोमिन बंदे से बेवजह तलीक खुशगवार चेहरे के साथ मुस्कुराते ही मिलता है तो ये भी नेकी, ये भी नेकी है। मौजूदा दौर में अगर किसी से मुस्कुरा के मिली हो तो समझता हो पहले से गया किसी मतलब से आया, अजीब मसला है क्योंकि ये चीज हमने छोड़ दी। अगर कोई शख्स इस पर अमल पैदा हो जाए तो मफहूम दूसरा निकल आता, हमने छोड़ा इसलिए मफहूम दूसरा निकला। अगर सभी ऐसे होते तो सब समझते भाई मेरा भाई है मिल रहा है खुशी से, लेकिन जब हमने छोड़ा मामला बदल गया। कोई शख्स अगर किसी से बहुत अच्छे से मिल गया दो तीन रोज तक लगातार सलाम कर लिया किसी भी मिलकर लगता है इसको कोई मतलब है, अगले दिन कुछ ना कुछ पेश करने वाला होगा। ये वजह क्यों? क्योंकि हमने इन सब नेकियों को छोड़ा, हमने इनको कभी भलाई तसव्वुर ही नहीं किया। ये चीजें भी भलाइयां, ये भी भलाइयां हैं, और अगर ये भलाइयां नहीं करेंगे तो नुकसानात भी हैं। नुकसानात कैसे? जैसे भी हमारा मिजाज बदला, एक नुकसान आखिरत में भी होने वाला है हुकूकुल इबाद के ताल्लुक से, कि अगर आपका पड़ोसी मुसलमान है या गैर मुस्लिम, गैर मुस्लिम को आपने इस्लाम की दावत नहीं दी और कयामत के दिन आपका दामन पकड़ खड़ा होगा जिंदगी भर अल्लाह ताला ने मेरे पड़ोस में था, कभी इसने नहीं कहा कि भैया तेरा दीन इस लिहाज से गलत है ये दीन सही है जरा कबूल कर, कभी नहीं कहा। या इसी तरीके से मुसलमान है और आपने कभी उससे नहीं कहा भैया चलो नमाज पढ़ाओ, वो बैठा रहता था लापरवाह था, अगर आप कहते तो उसका असर होता, कहने का असर होता, ये भी तो देखिए कहने का कितना असर होता है। एक बहुत ही अजीम शख्सियत का वाकया इस हिंदुस्तान का है, मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लोग लिखते हैं कि उनके पास जो उन आजादियात के माहिर साहब कहलाते हैं मालिक राम नाम है, आजादियात के माहिर कहलाते हैं मौलाना की ढेर सारी किताबों को उन्होंने हजरत ने सुधार करके छपवाया है, बड़े करीबी शागिर्द थे। एक साहब ने लिखा है मेरे ख्याल से गुलाम रसूल मेहर ने लिखा है किसने कि मालिक राम को मौलाना आजाद ने कभी नहीं कहा कि मां कबूल करो, ना कहने का असर देखिए और कहने का असर देखिए। हालांकि वो शख्स इतना माहिर हो गया था मौलाना आजाद के साथ रहते रहते कि कुरान के तर्जुमे कर लेता था,
अरबी जानने लगा था और उसकी ये बात समझ में आ गई थी कि इस्लाम असल दीन है, यही सबसे सच्चा दीन है। अरे मौलाना आजाद की शख्सियत मामूली नहीं थी, वो तो अपने एक एक जुमले से दुनिया को अच्छाइयां बता देते थे। अब क्या शख्सियत थी कि एक चीज में बीच में याद आ गई बता दूं आपको, हमारे यहाँ बहुत सारी बुराइयों के छोड़ने का आदमी कहता नहीं बड़ी आदत पड़ गई नहीं छूट रही है, जैसे कि सिगरेट पीने वाले में छोड़ दो, नहीं अब तो इतनी आदत पड़ गई सामने छोड़ती है, अगर छोड़ दो तो पेट खराब होता है, चक्कर आने लगता है, ये होने लगता है, वो होने लगता है, वो होने लगता है, दुनिया भर के वो बहाने तराशता है। मौलाना आजाद अपना एक वाक्य लिखते हमारे खातिर में, वो लिखते हैं कि मुझे जब अहमदनगर जेल में भेजा गया तो जाते ही मैंने अपना सिगरेट पैकेट निकाला और जेलर के हवाले कर दिया, मैं 555 नामी सिगरेट पीता था उस जमाने में, बहुत आला क्वालिटी की शख्सियत थी, चीन से चाय मंगा के पीते थे और 555 सिगरेट पीते थे, तो उसको दे दिया जेलर को, और उसके बाद मैं भूल गया कि मैं सिगरेट पीता था, हालांकि इतने बड़े नेता थे कि वो कहते तो कई सिगरेट के पैकेट मंगा के देती अंग्रेज गवर्नमेंट का, उसको दे दिया और भूल गया कि मैं कभी सिगरेट पीता था। उसके बाद एक जुमला है, मैं वही जुमला आपको बताना चाहता हूं, उन्होंने कहा कि और वो मर्द ही क्या जो किसी चीज का गुलाम हो, मैं सिगरेट का गुलाम नहीं। मुझे ये जुमला बहुत प्यारा लगता है कि आपने जब किसी चीज को बुराई जान लिया फिर भी नहीं छोड़ पा रहे, काहे के मर्द हैं आप, काहे के इंसान हैं आप, एक चीज को बुराई समझ लिया फिर उसके बावजूद मैं मजबूर हूं, काहे के मजबूर, अगर इतने ही मजबूर है फिर अपने आप को एकदम मजबूरी समझ लीजिए, बेकारी समझ लीजिए, हौसला होना चाहिए आदमी में, हक जान लिया करके छोड़ेंगे। अबू जहलो उमर में यही फर्क था, अबू जहलो उमर में यही फर्क था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी, दुआ मांगना भी नेकी, और उनके लिए भी दुआएं मांगे, और कितनी बड़ी नेकी है कि आप किसी और के लिए दुआ मांगे तो फरिश्ता कहता है आमीन अल्लाह इसको भी उतने दे दे, लेकिन हम इसमें इतने बकील हैं किसी को नहीं दे सकते, बड़ा मसला होगा बढ़ जाएगा, अरे भाई वो जितना बढ़ेगा उतना तुम भी तो बढ़ रहे हो, अल्लाह दे रहा उतना ही, किसी और को दुआ देने में इतना बड़ा फायदा है कि आप कहें अल्लाह उसे सेहत दे, फरिश्ता कहता है आमीन अल्लाह इसको भी दे दे, अल्लाह उसको बरकत दे, फरिश्ता कहता है अल्लाह इसको भी दे दे, अल्लाह उसको बीमारी से शिफा दे, अल्लाह कहता है अल्लाह इसको भी दे दे, यानी जो दूसरे के लिए मांग रहा फरिश्ता उसके लिए आपके लिए दुआ कर रहा है, यानी आपकी दुआ से बढ़कर दुआ आपको मिल रही है, मगर नहीं हम काय को दुआ करें, हमारी दुआ से उसका बड़ा हो जाएगा नऊज़ बिल्ला। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी कि ऐ अल्लाह इन दोनों उम्रों में से जो तेरे नजदीक बेहतर हो उसे इस्लाम की तौफीक दे। मैं बताना चाहता हूं कि जब किसी चीज को भला समझे तो एक मर्द पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपनी गैरत के तहत हक का साथी बन जाए। अल्लाह को उमर पसंद थी, उमर इब्ने खत्ताब, अबू जहल को भी मालूम था कि ये दीन जो मुस्तफा पेश कर रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सच्चा दीन है, मगर वो अपने कबीले और खानदान और मक्का के सामने मेरी रुसवाई ना हो इसलिए नहीं आया इस तरफ, लेकिन उमर में ये चीज थी कि मैंने इसको हक समझा यही करूंगा, हजरत उमर तलवार लेके निकले मार डालूंगा क्योंकि ना हक समझ रहे थे, और जैसे ही मालूम हुआ कि ये हक पर है तो पूरे मक्का को मार डालूंगा लेकिन इस शख्स को जो है आंच नहीं आने दूंगा। यह है हक का जानना, जब आदमी हक जान जाए तो हक का साथी बन जाए। अगर हमें यह हक मालूम हो गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने दीन में ढेर सारी नेकियां रखी है नमाज के अलावा भी, रोजों के अलावा भी, हज के अलावा भी, तो इस हक पर हम अमल पैरा हो, लोगों को इकट्ठा करें कि भाई आओ तंजीम बनाए, यहां किसी पर जुल्म नहीं होने देंगे, आओ तंजीम बनाए, उन तलबा की मदद करें जो पढ़ने के लिए जो है मजबूर हुए जा रहे हैं, माजूर हुए जा रहे, नहीं पढ़ पा रहे हैं, आओ एक तंजीम ऐसी भी कायम कर दे जहां थोड़ा सा वक्त देकर ऐसे बच्चों के लिए प्लेसमेंट का इंतजाम करें, जो है कंपनियों से मालूम हासिल कर उन्हें बताएं बच्चों को कि भाई यहां तुम्हारे लिए जगह है, यहां ठिकाना है, आओ इस किस्म की तंजीम कायम करें कि जहां जितने भी बेवा और यतीम बच्चे हैं उनके लिए कुछ ना कुछ इंतजाम कर ले जाए। मैं पूछता हूं पूरे हिंदुस्तान का आप एक भी एलईडी से खाना बताइए, और अगर है भी तो किस पोजीशन में है, लेकिन सिर्फ हिंदुस्तानी अपनी ताकत पर कहीं कायम किया हो उसके लिए भी लड़ाइयां हो रही, क्योंकि बैरून हिंद से मिलने लग जाता है तो लड़ाइयां होती है, मैं भी कायम करूंगा चाहे एक ही यतीम बच्चा रहे और डेढ़ सारा दिखा रहे, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अपने बलबूते पर कितना किया। तो ये सब काम भी
नेकियां हैं और इन नेकियों को भी हमें अपनाना होगा। नमाज ही पर अगर भरोसा करके बैठे रहे, फिर बात होगी, नमाज, रोजा, हज, ज़कात इस्लाम के पिलर्स हैं, ये सबसे बड़ी नेकियां, लेकिन सिर्फ यही नेकियां हैं ये तस्वुर गलत है। जितने भी भलाइयां हो सकती हैं, इसीलिए पुराने मजीद में और अहादीस रसूल में आप पाएंगे या अमरो बिल मारूफ, मारूफ का लफ्ज है वो चीज जो इस्लामी समाज में, मुस्लिम समाज में जानी पहचानी हो, या इंसानी समाज जिसे भलाई तसव्वुर करता हो, वो सारी चीजें हमें अपनानी होंगी ताकि हम इसके जरिए से अपने अपनी पहचान भी बनाएं और अपने दीन की पहचान भी बना सकें। भाई मुसलमान हर भले काम में आगे आगे रहता है। एक इसी महाराष्ट्र का एक वाक्य बताता हूं, एक नरेंद्र दाभोलकर काफी नाम हुआ उस शख्स का, कौन सी तहरीक चलाई थी उसने, अंधश्रद्धा के खिलाफ, हिंदी लफ्ज अंधश्रद्धा, अंधी अकीदत जिसे हम उर्दू में कहें, हालांकि ये मुसलमानों को सबसे पहले चलाना चाहिए, हमारा पूरा दिन इसी खिलाफ, पूरा दिन अंधश्रद्धा के खिलाफ, लेकिन किसी मुसलमान को तौफीक नहीं हुई क्योंकि हमने उसको नेकी समझा ही नहीं था, तौफीक ही नहीं मिली, जब नेकी ही नहीं समझा तो करेंगे कैसे। तो ऐसे ही इन चीजों को जो जिनको हम मामूली समझकर छोड़ देते हैं, इनको मामूली न समझे, अल्लाह रब्बुल आलमीन कब किस अमल से खुश होकर हमारे लिए जन्नत का फैसला कर दे हमें पता नहीं है। यहां तक कि इंसान तो छोड़िए, हैवानों के ताल्लुक से भी भलाई करने मिलेगी। मशहूर वाकया था जिसमें कुत्ते को पानी पिलाने वाला वाकया है, ऊंट को जो है बिलबिलाया तो आपने फरमाया किसका ऊंट है इसको खिलाया करो। इस सारे वाक्य इस बात के गवाह है कि इंसानों के साथ भलाई तो छोड़िए, हैवानों के साथ भी एक मुसलमान को भलाई करना चाहिए, और वो भी उस जानवर के साथ जिसे हम कुत्ता कहकर पहले ही से धुतकार देते हैं, उसके साथ भलाई में भी अज्र है। यहां तक कि सहाबे किराम ने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जानवरों के सिलसिले में भी अज्र है? आपने फरमाया, फी कुल्ल कबदिन गतबदिन अज्रुन, हर जानदार जिसमें दिलो जिगर की तरावट पाई जाती है उसमें भी अज्र है। जो दीन इस कदर अजीम हो कि जानवरों पर भी रहम करना सिखाता हो, क्या उस दीन के ताल्लुक से कहा जा सकता है कि इंसानों पर रहम करना नहीं सिखाएगा? नेकी के रास्ते इस्लाम के पांच पिलर्स के अलावा भी ढेर सारे हैं, और उनकी मुख्तसर तशरीह ये है कि जितने भी इंसानियत के लिए मुफीद काम हो वो सारे काम नेकी हैं, उन्हें अल्लाह की खातिर किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मुझे, आपको, तमाम मुसलमानों को इस सिलसिले में सही समझ इनायत फरमाए और उस पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। आमीन। वा आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।